नमस्कार, मेरा नाम दत्तात्रेय साना, बड़ी राजा प्रोडक्शन में आपका तहे दिल से मैं स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज हम मिलने आ रहे एक ऐसे जगह पे आ रहे हैं। आप मेरे पीछे का व्यू देखकर तो समझ सकते हैं कि कोई सिटी में नहीं, मैं काफ़ी एक बाहर ऐसे जगह पे आया हूँ जहाँ पर हमें एक बकरी पालन का जो पता चला था कि काफ़ी सक्सेस पाई है यहाँ से, और अच्छी खासी इनकम वो यहाँ से कमा रहे हैं। अपना मेन बिजनेस जिन्होंने बना के रखा है इस बकरी पालन को, तो हम जा रहे हैं उन्हें मिलने। उनका नाम, उनकी पूरा जानकारी वो खुद ही आपको देंगे। मैं बस इतना कहूँगा कि ये वीडियो को गलती से भी आप स्किप मत करना, क्योंकि काफ़ी हमें जो कमेंट बॉक्स में सवाल आए थे वो सारे सवालों के जवाब आज आपको यहाँ मिलेंगे, क्योंकि पता नहीं मैं कौन सा सवाल कब पूछने वाला, मुझे भी पता नहीं होगा। तो प्लीज़ गलती से भी इसको स्किप मत करना और पूरा वीडियो ज़रूर देखना, क्योंकि आपके सवाल शायद ऐसा हो सकता है कि आपके मन में सवाल है और वही आगे करने के चक्कर में वो आपका सवाल का जवाब आपको मिला नहीं होगा। तो गलती से भी उसको आगे मत करना, पूरा वीडियो पूरा देखना, आपके सवाल का 100% जवाब मिलेगा, मुझे यकीन है। और वीडियो को अभी से लाइक कर दो, क्योंकि आगे आप भूल जाएंगे लाइक करना, इसलिए। और दोस्तों, और एक बात मैं कहूँगा कि बड़ी राजा प्रोडक्शन एक धमाका करने जा रहा है आपके लिए, तो हम एक टारगेट रखेंगे। ये पूरा बड़ी राजा प्रोडक्शन अपने फैमिली के और व्यूअर्स जो है सभी फैमिली के लिए ये टारगेट है। तो काफ़ी हमने टारगेट देखे कि लोग कहते हैं कि 2000 लाइक आनी चाहिए, 1000 लाइक। हमें लाइक की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। कौन कितना पसंद कर रहा है, आप हमें पसंद कर रहे हैं, इसीलिए हम सिर्फ 60 से 80 दिनों के अंदर अपनी 7000 लोगों की फैमिली बन चुकी है। तो आप हम पर प्यार कर ही रहे हैं, प्यार हमसे कर रही है, आप हम एक दूसरे से काफ़ी प्यार करते हैं। लेकिन हमारा विजन एक ही है कि हमारी फैमिली बढ़नी चाहिए, फैमिली सीमित नहीं रहनी चाहिए। तो हमारा टास्क है आने वाले अगले वीडियो तक हमारी फैमिली, अभी जो 7000 प्लस है, हम चाहते हैं, हमारा टास्क होगा कि आने वाले अगले वीडियो तक कि ये फैमिली हमारी 10,000 मेंबर्स की फैमिली बने। तो वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर करो, अपने आसपास जितने भी किसान हैं उनके पास तक इस वीडियो को पहुंचाइए, ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में इस वीडियो को पहुंचाइए। और अभी तक आपने सब्सक्राइब का अपना बटन, आज भी आपका नीचे का बटन अगर लाल होता है तो उसे ज़रूर काला करो दोस्तों, और आने वाले बाजू के घंटी को वो क्लिक करें। ज़्यादा समय नहीं लूँगा और सीधा चलते हैं उन्हीं बकरी जो फार्मर है उनके पास, उनकी जानकारी उन्हीं की ज़ुबान से सुनेंगे, उनकी सक्सेस स्टोरी उन्हीं की ज़ुबान से सुनेंगे। तो शुरू करते हैं। आपका पूरा नाम और आपका पता बताइए। मेरा नाम मोहम्मद समीउद्दीन सलमान है और ये गट नंबर 61 है, मिटमिटा औरंगाबाद, नियर बड़ा तालाब। हाँ। ये बकरी पालन की आपने शुरुआत कब की थी? ये बकरी पालन जो है, मुझे तो वैसा भी बचपन से शौक़ है, मगर महीने घर में 2-3 साल एक 8-10 बकरियां पाला। सिटी चौक में घर है, वहाँ मैंने पाला था। फिर उसके बाद ये ज़मीन ली हमने, फिर उसके बाद यहाँ हम 2-2.25 साल से यहाँ शेरडी पालन कर रहे हैं। आपने जब ये बकरी पालन शुरू किया था उस समय में आपने कितने बकरियां ली थी? वैसा हमारे पास पहले एक ही बकरी थी, फिर उसके बाद उसने वो बकरी 3 बच्चे देती थी। तो ऐसा 6 महीने में समझो वो 4 हो गए, 4 के फिर ऐसे बढ़ते चले गए। शुरुआत में जब आपने शुरू किया था और जैसे जैसे आपकी बकरियां बढ़ने लगी, तो कुछ ऐसे दिक्कतें, आपको कोई दिक्कतें आई है? इसमें दिक्कतें तो बहुत आई। एक वक्त मेरे पास समझो कुछ बकरियां ये घर के थे, कुछ हमने बाहर से ला लिए थे। तो उसमें क्या हुआ कि समझो 20 बकरियां हो गए थे, तो उसमें से एकदम 7-8 मर गए थे। फिर वो समझो अपने को मालूमात की कमी या नॉलेज की कमी, उसकी वजह से ये प्रॉब्लम्स आए। बाद में धीरे धीरे सब मालूमात होते गए और ये कारोबार चल रहा। अभी इसी वक्त आपके पास कितनी बकरियां है कुल मिलाकर, छोटी और बड़ी? छोटी बड़ी मिला के मेरे पास 125 बकरियां हैं अभी तक। या तो इसमें ऐसे कौन कौन से ब्रीड है आपके पास अवेलेबल? अभी मेरे पास सोजात है, कोटा है, काटियावाड़ी है, गौरान है और मेंढा भी है। सर, ये जो सोजत और कोटा है, काटावाड़ी है, तो इसके बारे में थोड़ी हमें कुछ जानकारी मिलेगी कि जो इसमें ऐसी क्या खासियत है कि जो गावरान से ज़्यादा इसे रखा जाता है बकरी पालन में? इसमें ये ख़ास बात है कि ये दिखने में भी बहुत खूबसूरत है और क़ीमत इसकी मार्केट में ज़्यादा आती अपनी गौरान की बनिस्बत। क्वालिटी में जैसा बिकती, अपनी गौरान बिकेंगी 200 रुपये से, तो ये बिकती 400, 350, 450, इससे कम नहीं बिकती। और ये आंग जल्दी पकड़ती। अपनी गौरान बकरी 30 किलो, 32 किलो, 35 किलो बहुत हो गई, मगर ये बकरी 50-50, 60-60 किलो तक की
जा सकती है। और गावरान बकरी का अगर बोले तो गावरान बकरी में दिक्कत क्या रहती आती है? गौरान बकरी में भी दिक्कत कुछ नहीं आती, मगर उसका वेट गेन नहीं होता तो अपने को उसकी उतनी कीमत नहीं मिल पाती। मतलब कहने का प्रॉफिट कम हो जाता है। हाँ, प्रॉफिट ऑटोमेटिक कम हो जाता है। और एक गावरान बकरी का अगर हम ये करते हैं तो गावरान बकरी में 6 महीने में वो बच्चे का कितना वजन होता है? एक नर अगर बकरी, गौरान बकरी का बच्चा सिर्फ 1.5 किलो 2 किलो इसके अंदर ही रहता, मगर में कितना वेट होता है उसका 6 महीने तक? नहीं, जब पैदा होता जब इतना रहता, मगर 6 महीने में उसका वजन बहुत होगा 20 किलो 3 किलो के हिसाब से बढ़ता, बहुत बड़ा तो। बहुत बड़ा तो हाँ, 3 किलो के हिसाब से, मतलब अगर हम 6 महीने बोले तो 20 किलो तक जाता है। हाँ, बस 20-25 किलो बोलो। और कोटा सोजत हुआ, काठेवाड़ी हुआ या फिर शिरोई हुआ तो इसका 6 महीने में कहाँ तक इसका वजन 3 महीने में समझो 30 किलो 40 किलो से कम तो बैठते ही नहीं है 6 महीने में। 6 महीने में। हाँ, मतलब अगर कहना है तो अगर मतलब गावरान और बाकी जो ब्रीड होती है इसमें लगभग वेट आधा फर्क है, दुगना रफ्तार से बढ़ता है, तो जाहिर सी बात है मुनाफा भी एक्स्ट्रा मिलेगा। सर इसमें मार्केट कैसा रहता है इसका? इसकी देखिए, मुझे तो मार्केटिंग में भी बहुत प्रॉब्लम आया। पहले मैंने 1.25-2 साल मार्केटिंग पे कोई तवज्जो नहीं दिया। अपन जैसा बोलते हैं कि जो हिसाब से आते हैं अपन बिजनेस में, तो वो हिसाब से अपने को बहुत हार्ड गया मेरे को बेचने के लिए बकरियां, क्योंकि बाज़ार को लेके जाना पड़ा, बाज़ार में ट्रैवलिंग लाना ले जाना, फिर वो हिसाब से फार्म पे भी मैंने बेचा, मगर बाज़ार में भी बाज़ार में 150 रुपये किलो 200 रुपये किलो ऐसे बकरियां गौरान भी मिल जाते। और ये राजस्थान से भी अगर अपन ला रहे तो बकरियां वहाँ भी 250 पौने 300 के करीब जाते, मगर जो लाने का भाड़ा है वो बहुत ज़्यादा चल जाता, तो तकरीबन वो भी 300 350 के करीब पड़ती, मगर उसकी वो ब्रीड चलन ज़्यादा है, अपनी गौरान ब्रीड कम चलन है। और वैसा दोनों तुलना में देखा जाए तो अगर अपन गौरान भी करें तो प्रॉपरली एक ब्रीड पे ध्यान दिए तो ज़्यादा अच्छा रहता खिलाने का, इसका आप जितनी खिलाई करेंगे उतना आपको प्रॉफिट आते हैं। वाले होते हैं मतलब जो बकरी पालन करते हैं उनसे बकरियां लेके जो मार्केट में बेचते हैं, तो क्या वो जब आपके पास वो लोग कभी आए नहीं है यहाँ पे ले जाने के लिए? नहीं, मैंने ज़्यादातर तो ऐसा रखा कि मेरे पास अभी जो व्यापारी है वो नहीं आए, बहुत कम आए, मैं उनको दिया भी नहीं, क्योंकि मैं चाहता कि डायरेक्ट कस्टमर का फायदा हो। ओके, तो व्यापारी जो हो तो ज्यादा बार्गेनिंग करते हैं। हाँ, व्यापारी ज्यादा बार्गेनिंग करते हैं और उन्हें बहुत कम रेट में मांगते हैं। पास कितने बकरियां अवेलेबल है? अभी मेरे पास तो बेचने के लिए बकरियां समझो बच्चे में है और बड़े भी है, तो समझो 30-40 तो बकरियां हैं आराम से बेचने के लिए। अभी अवेलेबल है। इसमें कौन सा कुछ अलग ब्रीड अलग अलग ब्रीड के है या नहीं? इसमें सब है, गौरान भी है, सोजात भी है, हाँ, जितने कोटा। सर आप दवाइयों में कौन से क्या क्या यूज करते हैं? जैसा कि बहुत बार प्रॉब्लम आता है कि कोई बीमार हो जाती है बकरी। मैं 90% जो दवाएं हैं वो हाथ की यूज करता, अपनी देसी दवाएं। फिर बात में बहुत ही नहीं हुआ मुश्किल तो फिर उसके बाद जैसा अपने जो ये मेडिसिन है वो यूज करते। तो मेडिसिन में आप देसी दवाओं में कौन कौन से यूज करते, क्या यूज करते हैं आप? देसी में दवा में जैसा मुंह पे अगर बकरी के छाले आ रहे तो उसको हल्दी है, घी है, ये मिला के लगा दिए। और फिर उसको अगर समझो जुकाम आ रहा तो सरसों का तेल है, नीलगिरी का तेल है, ऐसा उसका बना के वो नाक में डाले तो उसका जुकाम वगैरह चल जाता। और समझो उसको सर्दी भी हो गई तो उसको अजवान का धुआं है वो दे देते। नहीं तो फिर अगर वो उससे नहीं हुआ तो लास्ट स्टेज में फिर अपने मेडिसिन तो है ही। पालन करने के लिए आपको पूरे साल में एक एवरेजली कितना खर्चा आता है? अब आप समझो एक बकरी रहेंगे तो कम से कम एक बकरी तो समझो 15-20 रुपये लग जाएगा। अगर ज़्यादा बकरियां रहे तो ये कॉस्टिंग 10 से 15 रुपये के अंदर ही जाती और बकरियां बहुत अच्छी बनती हर दिन पूरे साल का एक एवरेज लिया अभी जो आपका है तो एक साल में समझो बकरी को अगर 10 रुपये रोज भी पकड़े तो एक महीने के 300 होते, साल के 3,500-4 हजार रुपये एक बकरी को खर्चा आना ही आना है। और अगर एक बकरी को मतलब 3,500 से 4,000 रुपये अगर खर्चा आता है और एक बकरी का अपने को पूरे साल में कितना इनकम आ सकता है? एक बकरी समझो, अब बकरी है, बकरी तो देखिए अगर वो समझो साल भर में 30 किलो की हो रही तो एक 6,000 रुपये एवरेज से जाती हो। 6,000। हाँ, और दूसरी अगर वही ब्रीड में अगर जाएंगे अपन तो वो बकरी एक साल की समझो 8-10 हजार में जाती। दोनों ब्रीड में 2 से 4 हजार रुपये का फर्क आता।
2 से 4 हजार रुपए का, अगर हम सोजत ये अगर लेते हैं हाँ। तो मतलब लगभग खर्चा जाके मतलब जितना खर्चा जाता है उतना प्रॉफिट रह सकता है। प्रॉफिट है बोल के अपन ये धंधा कर रहे हैं। अगर प्रॉफिट ने, मगर शर्त ये है कि ये जो धंधा है खुद अगर कर सकते तो डालना, नहीं तो डालना ही नहीं। अगर आदमी के भरोसे पे तो ये धंधा चलता ही नहीं। आप दिन भर 2 टाइम, आपको 3 टाइम इसको देखना है। तो वर्कर्स के भरोसे पे हम नहीं रखते, अगर हम खुद कर अगर वहां पर है प्रॉपर तो भी हम ये बिजनेस में सक्सेस पा सकते हैं। हाँ, मैं खुद ये बकरियां मैंने चराया हुआ है। ये देखिए, आप देख रहे, ये मेरे पास पहाड़ भी नज़दीक है, इधर तालाब है, तो मैंने साल भर तो मैंने खुद बकरियां चराया और उनमें रह के मैंने सब उनकी आदतें, उनकी बीमारियां, वो उसको समझा। अगर आगे भविष्य में कोई ये जो बकरे का जो इतना अभी जो मतलब फार्मर्स काफी बढ़ रहे हैं बकरी पालन में इसमें, तो क्या भविष्य में जो ये अभी मीट का इसका उसके रेट है तो इसमें असर हो सकता है, मीट के रेट उतर सकते हैं, या फिर आगे चल के बकरी पालन को भी वही हो सकता है कि अभी तो प्रॉफिट में चल रहा है, आगे चल के कोई खतरा पैदा हो सकता है? नहीं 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 नहीं, अल्लाह ताला ने सबका रिस्क लिखे हुआ है और जो है इसमें कोई कमी बेशी नहीं हो सकती, और उल्टा आने वाले दिनों में इसका रेट और बढ़ सकता, कम होने का चांसेस नहीं है, क्योंकि बारिश भी कम हो रही। अपने हिसाब से अपन कितना कर सकते उतना तो अपने को करना है। बंदिस्त बकरी पालन करते हैं, आपका तो मतलब अर्धा बंदिस्त और चराई है, लेकिन अगर बंदिस्त बकरी पालन करते हैं तो क्या उसमें देसी बकरी जो अब गावरान बकरी बोली जाती है, गावरान बकरी और उस्मानाबादी बकरी सही है या फिर अदर ब्रीड में सोचना चाहिए? नहीं, मेरा जहाँ तक नॉलेज है, मैं जो सीखा अभी 2-2.5 साल में, तो मेरा ऐसा इरादा है कि बकरी को कम से कम थोड़ी बहुत चराई होना तो उसकी सेहत वगैरह अच्छी रहती। अगर बंदिश में चले गए अपन तो बंदिश में बकरी को मेडिसिन की खर्चा ज़्यादा बढ़ जाता और बकरी उतनी वो नहीं रहती, मगर जब चर के बकरी आई तो वो बहुत फ्रेश रहती। मतलब बंदिश में अगर करना भी है, कोई भी ब्रीड अगर रखे, हाँ, तो खर्चा बढ़ जाता है, और मतलब जाहिर सी बात है अगर खर्चा बढ़ता है तो प्रॉफिट हमारा कम हो। नर बेचे जाते हैं तो क्या किलो से बेचे जाते हैं एवरेजली? ये देखिए, ये बकरा जो है, बकरा प्रॉपरली 250 पौने 300 से कम बेचने को पुरता नहीं तो पुरता ही नहीं, और बकरी है 200 सवा 200 रुपये से बकरी बेचने को पुरता। मगर कुछ लोग है बेच देते, वो उनका मसला है, मगर वैसा पुरता नहीं, फार्मर्स को खास तौर से नहीं पुरता। सर, हमारे जो एक बड़ी राजा प्रोडक्शन के फैमिली मेंबर है, व्यूअर है, उन्होंने हमें एक सवाल पूछा था। वो सवाल का जवाब मेरे पास नहीं था, लेकिन मैं आपको पूछना चाहूँगा कि उनका सवाल था कि सर, अगर अपने महाराष्ट्र में जो बकरी पालन होता है 100% सूखे चारे पे कर सकते हैं क्या? क्योंकि मैंने देखा है कि सऊदी अरब में या वहाँ पर 100% सूखे चारे पे ही करते हैं, तो क्या अपने महाराष्ट्र में पूरा सूखे चारे पे करने से कोई लॉस हो सकता है क्या? नहीं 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 नहीं, कुछ भी नहीं, 100% सूखा चारा भी अपन कर सकते, कोई मसला नहीं उसमें। और उल्टा सूखे चारे में बकरी पानी ज़्यादा पीती है और वेट भी काफ़ी गेन होता है उसकी वजह से। ओके, तो हरे चारा और सूखा चारा तो अगर कोई भी रहा तो भी कोई प्रॉब्लम तो कोई मसला नहीं। सर, आप बकरी पालन में चारा व्यवस्थापन में कैसा क्या क्या चारा देते हैं अभी देखिए, मैंने जो है, मेरा अभी 1100 स्क्वायर फीट का गोडाउन बन रहा, और मैंने उसमें चारे के लिए समझो सोयाबीन का भूसा है, तुअर का भूसा है, मक्का का भूसा है, चने का भूसा है, ये स्टॉक करना है, कड़वा स्टॉक करना है, और मक्का है प्रॉपरली, फिर मुर्गास है, इसमें अजोला है। ये जितना अपन अलग अलग टाइप के चारे देंगे, उससे बकरी की जो उसको जो चारा चाहिए वो पूरे से पूरा देने की कोशिश करेंगे, जंगल में जो मिलता उसको। और जो अभी ये तो सूखा चारा हुआ, तो हरे चारे में आप क्या क्या देते हो? हरे चारे में सुबाबुड़ है, दशरथ भी है, शहतूती है, शहतूत का पत्ता है, बकान है, नीम है, गुल्लर है, बड़ का पत्ता है, जितना हरे चारे में भी काफ़ी उपलब्धता है। सर, जाते जाते हमारे व्यूअर्स को आप जो हमारे बकरी पालन जो कर रहे हैं, जो अभी कर रहे हैं या फिर नया करने की सोच रहे हैं, तो उन्हें आप एक सलाह क्या दोगे, ऐसी क्या सीख दे सकते हो आपके अनुभव में? भाई, जो भी अगर बकरी फार्मिंग करना चाहते, पहले उन्होंने खुद करना चाहिए। खुद उन्होंने, अगर उनका इंटरेस्ट है, अगर लोगों के भरोसे पे या नौकर के भरोसे पे बिल्कुल नहीं कर सकते। अगर आपको थोड़ा बहुत भी इंटरेस्ट रहा तो इसमें आप सक्सेसफुल है। अगर आपको नहीं है इंटरेस्ट, आप आ रहे शाम में या 2-4 दिन के बाद आ रहे, तो एक बकरी तो ज़रूर मर के दिखना है आप।
रोज सुबह शाम उसको देखना ही पड़ता बकरी कैसी है सुबह के। और बकरी का वैसा भी 4-5 घंटे में इलाज हो ही जाता। अगर बकरी ऐसा लगी सुबह में लेटरिन उसको ज़्यादा हो रहे, आप उन्हें गोली दे दिए तो एक दोपहर तक के 4-5 घंटे में उसकी लेटरिन में फ़र्क आ जाता, गाढ़ा हो जाता। शाम तक तो मेंगनी भी डाल दी थी या दूसरे दिन। इतना जल्दी, जितनी जल्दी वो होती उतनी जल्दी सुधर भी जाती। और बाज़ बकरी इसमें मगर प्रॉपर वैक्सीनेशन बहुत ज़रूरी है। अगर वैक्सीनेशन नहीं करते तो फिर वो भी बहुत प्रॉब्लम है। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि आपको आपके सवालों के जवाब ज़रूर मिले होंगे। अब फिर भी अगर आपके कोई सवाल बाकी है, अभी भी आपके सवालों के जवाब आपको नहीं मिले हैं, तो मैं फिर से रिक्वेस्ट करूंगा कि आपके कमेंट बॉक्स में आपके सवाल ज़रूर ये करें। आपके सवाल, पूरे सवाल हमें पूछे। हम कोशिश करेंगे कि अगले सक्सेस स्टोरी में आपके सवालों के जवाब देने की कोशिश करेंगे। तो प्लीज़ सवाल पूछते रहिए और अपने सवालों के जवाब ढूंढने की कोशिश कीजिए, क्योंकि सवाल है तो जवाब तो है ही दोस्तों। अगर आप सवाल नहीं पूछोगे तो आपकी प्रॉब्लम, दिक्कत सॉल्व नहीं होगी। तो आपके जो कोई दिक्कत है, जो कोई सवाल है आपके मन में आज भी बकरी पालन के रिगार्डिंग, तो उसे ज़रूर पूछिए। हम अगले सक्सेस स्टोरी में उसकी ज़रूर उसका जवाब ढूंढने की कोशिश करेंगे, ताकि आपको इस दिक्कत से सामना ना करना सके। और फिर से वही कहूँगा, वीडियो को लाइक करना है, चैनल सब्सक्राइब करना है, बाजू में आने वाली जो मेरा आइकॉन का घंटे है उसे भी क्लिक करिए। और मिलते हैं अगले नए स्टोरी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय जवान, जय किसान।